ऑक्टोपस 3 दिल क्यों रखता है? इमेजिन करो एक मशीन जो समुंदर की गहराइयों में काम करे। क्या एक ही पंप काफी होगा? इसलिए ऑक्टोपस के पास होते हैं 3 दिल। उसके 2 दिल गिल्स तक ब्लड भेजते हैं जिससे ऑक्सीजन मिलती है और एक मेन दिल पूरा बॉडी में ब्लड सर्कुलेट करता है। सबसे शॉकिंग बात, ऑक्टोपस का ब्लड रेड नहीं ब्लू होता है क्योंकि उसमें हीमोग्लोबिन नहीं हीमोसाइनिन होता है। जब ऑक्टोपस स्विम करता है तो उसका मेन दिल कुछ देर के लिए रुक जाता है। नेचर का इंजीनियरिंग डिजाइन इंसान से भी एडवांस्ड है। सब्सक्राइब करो और ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए।